वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा, सुबह वाली वीडियो में आपने देखा होगा कि मेरा ये बकरा ना नहीं खा रहा था। अब अल्हम्दुलिल्लाह इसने खाना स्टार्ट कर दिया दोस्तों। जैसा कि मैंने पहले एक वीडियो एक और वीडियो बनाई थी जिस पे मैंने बताया था कि इसको ये सिरप दूंगा तो इंशाल्लाह शाम तक आराम हो जाएगा। अगेन वो सिरप आपको बताता चलूँ क्योंकि ये सिरप अभी मैंने दोबारा देनी है और देनी क्यों है ये भी आपको बताता चलूँ। ये सिरप है जी, ये भी एंड होने वाली है, ठीक है। और ये सिरप मैं क्यों दे रहा हूँ क्योंकि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, रेशा जो भी होगा ना, सारी की सारी चीज़ों को ना ये जो सिरप है ये ख़त्म कर देगी। अब मेरी ये बकरियाँ इनके आगे ये देख लें, ये भी पड़े हैं, दिल को आम वगैरह डाले थे, इनको अभी उठा के कचरे में फेंक देना है। टमाटर डाले थे, मेरा खुद का भी गला ख़राब है लेकिन खैर हम गुजारा कर लेंगे। तो ये दोस्तों, ये जो वाइट वाला बकरा है हमारा, ये वाला, ठीक है, ये इसको ना ये इशू है कि इसके नाक से पानी आ रहा है, मतलब इसको ज़ुकाम भी लगी हुई है, दूसरा रेशा बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो खांसी इसको लगी हुई है। जो सिरप मैंने दी है उससे बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह अभी ठीक है, लेकिन दोस्तों इस चीज़ को हमने इग्नोर नहीं करना, ठीक है। अभी देखें मैंने रोटी वगैरह और दूसरा खल और साथ में थोड़ा सा भूसा था वो मैंने ऐड करके इसके आगे रखा है। बात करने का मकसद क्या है, इससे पहले मेरी एक बकरी को इस तरह हल्की फुल्की ज़ुकाम थी, हल्की फुल्की वो मतलब इस तरह बीमार थी, मैंने उसको सिरप नहीं दी, ठीक है, थोड़ी बहुत दी थी लेकिन ना होने के बराबर दी थी क्योंकि बकरा बड़ा है तो इसको मैंने 3 इंजेक्शन भर के दिए थे। अभी भी मज़ीद इसको मैं 3 इंजेक्शन भर के दूँगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि एक्सपायर हो जाए। तो आपने अपनी बकरियों का ना सही से केयर करना है, ठीक है। इस तरह की बकरी ढीली हो और उसका ट्रीटमेंट आपने करना है, इग्नोर नहीं करना है। इग्नोर करोगे ना प्यारे भाई तो बकरी जान से जाएगी। जैसे मेरा पहले एक दफ़ा नुकसान हो चुका है तो मैं नहीं चाहता मज़ीद नुकसान हो। तो इस नुकसान से बचने के लिए ना आपने करना क्या है, अपने पास सिरप लाजमी रखनी है और ऐसा कोई काम आपने नहीं करना जिसमें आपको नुकसान हो। अल्हम्दुलिल्लाह मौसम काफ़ी अच्छा हो गया, शाम का टाइम है, मौसम अच्छा है, तो इनको मैंने दोबारा सिरप दे देनी है क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें, दूसरा इसका पेट बहुत ज़्यादा फूला हुआ है क्योंकि सुबह इसने कुछ नहीं खाया। अभी मैं चराई से वापस इसको लाया हूँ तो चेक किया मैंने, थोड़ा बहुत हल्का पुल्का इसने मुंह मारा है, ठीक है, क्योंकि इतना इसने नहीं खाया। फिर मैंने इनके लिए सुबह रोटी भिगो के रख दी थी, साथ में खल। तो खल वाला पानी और रोटी वाला पानी मैं पहले निकाल के बाल्टी भर के रख के गया था, चराई के बाद वापस आया हूँ तो इसने अल्हम्दुलिल्लाह खा लिया। अब ये सारा वंडा खा लेगा, उसके बाद मैंने इसको दवाई देनी है, पहले नहीं देनी, बाद में, आखिर में देनी है। आखिर में देने का क्या फ़ायदा है दोस्तों, क्योंकि आपको पता है ना, वो अक्सर घर के अंदर भी ये बात आपके शायद कोई किसी ने की होगी कि दवाई पीने के बाद पानी ना पिएं, ठीक है, ऊपर या कुछ चीज़ आप खाते हैं तो उसका असर ख़त्म हो जाता है। सेम यहाँ पे, ठीक है, तो पहले मैं नहीं दूंगा, बाद में दूंगा। तो बाद में ये होगा कि इसको जो हम सिरप देंगे वो सीधा मतलब इसको लगेगी और माशाल्लाह से फिर इसका जो रिज़ल्ट आएगा ना वो आपने ख़ुद देखना है। तो इसको भी सुबह मैंने पिलाई थी, इसको 1 इंजेक्शन दिया था, 2 नहीं दिए क्योंकि कल ये भी ना नहीं खा रहा था, लेकिन इसका मुझे समझ नहीं आई कि ये बीमार है या नहीं है। इसका तो वाज़ह तौर पे पता चल गया था, इसने मतलब सर झुका के ये खड़ा हो गया था, खाना पीना इसने बिल्कुल छोड़ दिया था। दूसरा पानी ये बहुत ज़्यादा पी रहे, पानी पी रहे, इसका ये मतलब है कि इसको बुखार है। तो पानी ज़्यादा पिए तो समझ लें आपकी बकरी को बुखार है। लेकिन वैसे गर्मी में बकरियाँ पानी ज़्यादा पीती हैं, सिर्फ आपने चेक क्या करना है, उसको खांसी तो नहीं है, खाने पीने में ठीक है। अगर सिर्फ पानी पी रहे, खाना कम खा रहा है तो इसका मतलब ये है कि अगर पानी ज़्यादा पी रहा है तो इसको बुखार है। ये वाला, ये बकरी और हमारा ये जो है ये वाला बकरा, इन तीनों को ना मेरा इरादा है सुबह जुम्मा है तो कोशिश तो मेरी पूरी है दोस्तों कि इनको मैं गांव लेके जाऊं क्योंकि ये भी छोटा है, हमें इतना पैसा नहीं देगा। बाकी ये वाला और ये वाला इसको हम सेल करेंगे मंडी में, ठीक है। ये दोनों समझ लें मैंने लिए 70,000 के, तो मेरा इरादा है 80 से 90,000 के इन दोनों को सेल कर दूं और ताकि हमारा जो है ना अगला पिछला हिसाब बराबर हो जाए। अगला पिछला हिसाब ये कि इनको इतना जो खिलाया है 1 महीने तक, ठीक है, और बाकी जो ख़र्चा पानी है वो भी निकल जाए। सुबह मैंने वैसे भी जाना है क्योंकि गांव में गंदम की कटाई वगैरह की हुई है, एक जगह गंदम को इकट्ठा करना है, तो उसके बाद फिर ईद इंशाल्लाह इधर ही गुजारेंगे। तो कोशिश मैं करूँगा शिनक्यारी मंडी के लिए वापस आऊँ क्योंकि अभी तो खैर टाइम तो बहुत है, 7-8 दिन हमारे पास हैं मंडी के लिए। हर मंडी हम जाएँगे, 7-8 दिन हम घूमेंगे फिरेंगे। और दूसरा मैं चाहता हूँ ना मेरे पास बकरियाँ यहाँ पर कम हो जाए, 1 2 3 चली जाएंगी, बाकी ये 2 रहते हैं। इन दोनों की रस्सी पकड़ के ना हम किसी भी जगह पे लेके जा सकते हैं, इनको खिला सकते हैं।
लेकिन बकरियां ज़्यादा होती हैं तो आपको पता है फिर लोग कहते हैं यार इधर ना लाओ, ठीक है, ज़्यादा बकरियों वालों को ना मना करते हैं। तो ये इनको गांव में छोड़ूंगा, गांव में भी इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगा। वहाँ पे जो बंदा है जिसने मेरे साथ एक बकरी ली थी, एक बकरी से उसके पास अल्हम्दुलिल्लाह अभी बहुत ज़्यादा बकरियाँ हैं, ठीक है। बच्चों को मिला के मेरे ख़्याल में, अभी मैंने सही काउंट नहीं किया, लेकिन मेरे ख़्याल में, ठीक है, मैं 100% ये बात नहीं कह सकता, लेकिन वैसे तो गालबन तकरीबन मेरे ख़्याल में 15 होगी बच्चों, सारे बच्चों को मिला के। उसके पास बकरे अपने होते हैं, उन्हीं बकरों से बकरी क्रॉस होती रहती है और बार बार बच्चे देती रहती है, ठीक है। और ये फ़ायदा होता है। मैं पहले इनको सेल कर रहा था, इसको उस दिन लगे 28,000 रुपये, मैंने सेल नहीं किया, ठीक है, इसका तो रेट ही नहीं लगा। लेकिन मेरा इरादा है इसको और उस बकरी को लेके जाऊँ, साथ में हमारे पास ब्रीडर भी हो जाएगा। ब्रीडर से ये फ़ायदा होगा कि किसी की मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बकरियों के साथ अपना ब्रीडर होगा। ये आप देख लें, अभी भी मतलब ये बिल्कुल ठीक नहीं, ये देख लें, ये ठीक है, इसको खांसी है, मज़ीद उसको मैं 3 से 4 इंजेक्शन भर के दूंगा, क्योंकि मैंने गांव जाना है। तो ऐसा ना हो कि गांव से वापस आ जाऊं तो ये एक्सपायर हो जाएगा, अल्लाह ना करे। उस दूसरा इसके बाल खड़े हैं, ये देख लें आप, इसका क्या मतलब है, इसको बुखार है, ठंड लग रही है इसको। तो इसको ठंड से बचाने के एक ही तरीके है दोस्तों, जितनी भी सिरप है सारी इसको पिलाई जाएगी। सुबह भी इंशाल्लाह पानी के अंदर पेनाडोल डाल के इसको दूंगा। आपकी बकरी इस तरह ढीली हो तो पेनाडोल लाजमी डाल के देना है और ख़्याल करना है आपने। माशाल्लाह से गोश्त से लथपथ बकरा है, ठीक है, अल्लाह बुरी नज़र से बचाए। माशाल्लाह का कमेंट कर दिया करें, अल्लाह पाक इसको सेहत दे, ठीक है। तो इसको इंशाल्लाह दोबारा सिरप पिलाई जाएगी। साथ में इसको भी है खांसी, लेकिन इसको माशाल्लाह इतनी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एडजस्ट कर लेगा। दूसरा ये अगर गांव चला गया तो फिर मज़े। अगर दोस्तों ये गांव ना शिफ्ट किए तो फिर मैं कोशिश करूंगा शनक्यारी मंडी जाने की, और साथ में कोशिश करूंगा एक और सिरप इनकी ले लाऊं। और ये सिरप मेरे ख्याल में 450 की है, किराया लगा के तकरीबन 500 तक मेरा पड़ जाएगा। तो 500 मज़ीद फिर ख़र्चा मुझे करना पड़ेगा, क्योंकि ये बकरी ये वाहिद एक ऐसी बीमारी है, अगर इसका ट्रीटमेंट वक्त पे ना किया जाए तो डे बाई डे बकरी खाना पीना छोड़ देती, फिर करते करते टांगों पर बैठ जाती है। मेरी पुरानी वीडियो आप देखें जिसमें बकरी की गर्दन इस तरह मोड़ लेती है इस तरह, ठीक है, और टांगों पे खड़ी नहीं हो पाती, ये देख लें, ठीक है। ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, इसको आपने हल्का नहीं लेना। तो ट्रीटमेंट है इसका यही है कि आपने कोशिश करनी है नीम गर्म पानी पिलाना है। दूसरा आपने कोशिश करनी है बकरी को वो खुराक दें जो बकरी खुशी से खाए। तीसरा आपने ये काम करना है कि उसको टेमक्योर सिरप बुखार वाली लाजमी दें, पानी के अंदर पेनाडोल डाल के दे दें। कोशिश करें ऐसी कोई चीज़ ना दें जिससे बकरी के गले में रेशे हो। रेशे वाली सिरप भी लाजमी दें ताकि बकरी का गला जो है ना वो बिल्कुल साफ़ रहे, क्योंकि गला बंद होता है, सांस लेने में मसला होता है, खाने में मसला होता है, फिर इशू बन जाते हैं। अब ये देख लें हल्का फुल्का ये अभी भी हाँफ रहा है, ठीक है, खांसी इसको लगी हुई है। तो मज़ीद इंशाल्लाह अभी इसको मैं सिरप ज़्यादा पिलाऊँगा ताकि ये ठीक हो जाए। और अभी देख लें ये एक्टिव नहीं है, ठीक है, पता नहीं क्या इशू है। बाकी इसने एक दफ़ा मेरे सामने ना गले से रेशा बाहर फेंका है, इसको खांसी लगी है। तो अभी मज़ीद इंशाल्लाह मैं इसको सिरप दूंगा, ये अल्लाह पाक के फजल करम से बेहतर होगा। अल्लाह पे मुझे पूरा यकीन है कि हमारा ये बकरा बिल्कुल हेल्दी और एक्टिव हो जाएगा। आप सब ने दुआ करनी है। पुरानी वीडियो काइंडली लाजमी देखा करें, क्योंकि पुरानी वीडियो के ऊपर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। माशाल्लाह सब्सक्राइबर हमारे बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन जो सब्सक्राइबर हैं हमारे वो हमारी वीडियो नहीं देख रहे हैं, तो ये एक इशू है। तो काइंडली वीडियो लाजमी देखा करें। सिर्फ यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करने से फ़ायदा नहीं है, वीडियो भी देख लिया करें, कॉमेंट भी कर लिया करें। दूसरा ना अपनी बकरियों के आगे नमक 24 घंटे आपने रखना है, जिस तरह ये पड़ा है ये देख लें, ठीक है। इसको मैंने बांध के रखे, इसके ऊपर बारिश भी होती है तो बारिश की वजह से नहीं सुराख हो गए, ये देख लें आप, ठीक है। जैसे हल्का हल्का कतरा लगता गया सुराख होता गया। तो ये वाला अभी भी ढीला है, तो इसको हम इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से हाजमे की दवाई दोबारा देंगे। ये वाली जो सिरप है इस सारी को कोशिश करूँगा इसको पिलाने की, ताकि ये वाला हमारा टाइगर बिल्कुल ठीक हो जाए। और इसको है, लेकिन इसको हल्का फुल्का है, इसको इतना इशू नहीं है, इसको पहले भी हुआ था। दूसरा कल मैंने इनको डालडा खिलाया था, तो देख लें डालडा लगाने का कितना फ़ायदे। सींग माशाल्लाह फुल ब्लैक हो गए, ये देख लें, इसको भी खांसी है, ठीक है। इसके सींग बहुत ही मतलब नाजुक सींग है, ये देख लें, पतले भी बहुत हैं और नाजुक भी हैं। तो इस बकरी की सींग बहुत स्ट्रॉन्ग है, बकरे की सींग इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग है। अगर मेरे पास बजट होता ना दोस्तों, मैं इनको सेल ना करता। ये यकीन जाने 6 महीने अगर मज़ीद उसको मैं रखूँ तो ये बहुत डबल चीज़ बनेगी। ये 6 महीने अगर मैं इसको रखूँ तो अभी मतलब ईद है, तो इसीलिए मैं इसको मतलब सेल करूँगा। तो इंशाल्लाह इनको गाँव शिफ्ट कर देंगे, वहाँ पे जिस बंदे के पास बकरियाँ हैं, अल्लाह करे अगर वो 1 हफ़्ते तक इनको संभाल ले तो फिर हमारा इधर मंडी में ना चक्कर जो लगेगा, शुगल मेला जो लगेगा, उसकी हम मज़ीद वीडियो बनाते रहेंगे। अगर 1 हफ़्ते तक उसने संभाल लिया ना दोस्तों, फिर आपने 1 हफ़्ते के बाद इनके अपनी चाल चलन चेक करनी है, बहुत टॉप क्लास की ये चीज़ बनेगी। दूसरा अल्लाह करे ये क्रॉस हो जाए
ये क्रॉस होगी तो ये फ़ायदा ये है कि वो सारे बकरे जो है ना वो सींग उनके नहीं है। दूसरा वाइट आँख में इस तरह छोटे कान है, लेकिन वो आँख उसकी वाइट है। वो टॉप क्लास की चीज़ें हैं वो। और दूसरा ना इंशाल्लाह कोशिश मैं करूँगा अपने उस गांव में जाके वहाँ पे वीडियो बनाऊँ, और आप सब ने ना 2 दिन तक मतलब थोड़ा यूट्यूब पे ना इंतज़ार करना है, क्योंकि क्या पता आपको 2 दिन तक वीडियो ना मिले, वहाँ पे इंटरनेट के इशू होते हैं। तो और वहाँ पे दूसरा सीन ये है कि अगर वीडियो अपलोड करो तो एक दिन अपलोड करो तो 2 दिन लगते हैं। वीडियो अपलोड करने में ना काफ़ी टाइम वहाँ पे लगता है। तो इसीलिए मैं कोशिश करूँगा वीडियो अपलोड करूँ, छोटी से छोटी वीडियो बना के अपलोड करूँ, लेकिन आप सबको अपडेट देता रहूँ। लेकिन अगर वीडियो ना आई तो इग्नोर करना है आपने, यूट्यूब पे अनसब्सक्राइब करके भागना नहीं है, ठीक है। तो इंशाल्लाह अल्लाह करेगा हमारा ये बकरा भी ठीक हो जाएगा। अभी खरगोशों की तरफ जाते हैं, थोड़ा खरगोशों का आपको विज़िट करवाता चलूँ, फिर इंशाल्लाह वीडियो के दी एंड करने के बाद ना इसको सारी सिरप पिलाई जाएगी। अच्छा, ये हैं हमारे खरगोश। इनके आगे मैंने दोस्तों आज टमाटर भी डाले थे और दूसरा मैंने घास भी डाला था, ठीक है। तो ये यहाँ से निकल गए थे, ठीक है। यहाँ पे एक लकड़ी रखी थी किसी ने, तो यहाँ से निकल गए थे। अभी भी ये देख लें, जो हमारे पुराने वाले खरगोश हैं, ये देख लें माशाल्लाह से ये बाहर आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हम इसको बाहर नहीं निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पे कौवे दोस्तों इनके ऊपर अटैक करते हैं। कौवों ने पहले भी मेरे खरगोश मार दिए, और कौवे अल्लाह माफ़ करे उन्होंने सिर्फ आँखें निकाल दी हैं, ठीक है। खरगोश की आँखें अंदर से निकाल के खा गए। पूरी कंप्लीट वीडियो में नहीं बना पाया, क्योंकि उसकी वजह यह है यूट्यूब के ऊपर कंप्लीट इस तरह की वीडियो दिखाना मना है, जिसमें खून वगैरह हो, शोर शराबा हो, या किसी चीज़ के ऊपर कोई चीज़ अटैक कर रही है, लड़ाई झगड़ा, इस तरह की वीडियो ना यूट्यूब कहता है जी अलाउ नहीं है। ये देखें माशाल्लाह से ये बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चे, ये डाला हुआ है ना घास आपके सामने, इसको खाना खाना, ये डाला हुआ है, चल खा, आजा आजा बाहर आना है, आजा आना मेरा मुन्ना। अल्लाहू अकबर, यार ये तो काटता भी है। बचत होगी है प्यारे भाई, चल चल अंदर कर, पाँव पाँव अंदर कर। अच्छा जी, ये देखें, ये देखें, अल्लाह पाक ने बचा लिया यार। ये लो, ये अभी इनके आगे थोड़े पत्ते डालता हूँ, इस तरह पत्ते पड़े हैं, ठीक है। तो ये देखें, ये भी इंशाल्लाह खाएंगे, ठीक है। ये पत्ते अब बहुत ज़्यादा भूखे हैं यार ये तो ये क्या सीन हो गया। अभी यहाँ से भी पत्ते वगैरह भी उठाने हैं, थोड़े घास वगैरह भी उठाना है, तो ये उठा के अंदर रखना है। ये असल में ना बच्चे इनको बाहर निकाल देते हैं, जिसकी वजह से इशू बन जाते हैं। तो ये देख लें माशाल्लाह से बहुत भूखे हैं, और किस तरह खाने के ऊपर अटैक कर रहे हैं ये। अभी इनके आगे दोस्तों नरम रोटी डाली जाएगी, ताकि ये खाएं, हेल्दी हों, एक्टिव हों। दूसरा गर्मी बहुत ज़्यादा है, कोशिश करूँगा सुबह इनको अपने साथ लेके जाऊँ, लेकिन फिर ये इशू है कि वहाँ पे इनको कौन संभालेगा, कौन इनका ख्याल रखेगा। मेरा इरादा ये है कि इनको मतलब ईद पे यहाँ पे ही रखूँ, ईद के बाद इनको लेके जाऊँ, क्योंकि बकरियाँ वहाँ पे एक बंदे के पास हो जाएंगी, वो चराई में अपनी बकरियों के साथ ले जाएगा, लेकिन इनका वहाँ पे ख्याल रखने वाला कोई नहीं होगा। तो मेरे जाने के बाद ना मतलब वापस वहाँ गाँव जाने तक ये ऐसा ना हो कि एक्सपायर हो जाए। तो ये सारी हमारी जो इन्वेस्टमेंट है इंशाल्लाह अल्लाह पाक करेगा कि ये आगे तक जाएगी। खरगोश बहुत भूखे हैं, घास पड़ा है, घास नहीं खा रहे हैं, पत्ते खा रहे हैं। इनके आगे पत्ते भी अभी इंशाल्लाह मैं ला के डालूँगा। बाकी कोशिश करूँगा बकरियों के लिए भी पत्ते वगैरह मिल जाएँ। थोड़ा माल स्टोर करना है, स्टोर करने के बाद हम इंशाल्लाह फिर कोशिश करेंगे सुबह गाँव शिफ्ट हो जाएंगे। बकरी को सिरप लाजमी देनी है, सिरप देने का एक ही फ़ायदा है दोस्तों, ताकि हमारा बकरा एक्सपायर ना हो। तो इनको ना यहाँ पे इनके लिए भी घास वगैरह पत्ते वगैरह ला के मैं रख दूँगा, तो जो मतलब घर में जो भाई होगा तो वो डालता रहेगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। दुआओं में आपने याद रखना है, मेरे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।